राम राम भाई सारा ने तो भाई छोटे पिल्ले की डम्मी ट्रेनिंग करवा रहा है। आज हरप्रीत आया है, जिमी भी ही ने लगाई थी डम्मी ट्रेनिंग पे, और आज पिस्टल की बारी है। आज पिस्टल तो सिखा रहा है कि डम्मी पे कैसे ट्रेंड करते हैं बच्चे को। लग रहा है कुछ पुट करन कुछ ना कुछ कार्रवाई। जिमी आई है उसके पास। अभी चल रहा है इनका प्रोग्राम डम्मी का। जिमी जब छोटी थी, जब इसको भी ऐसे ही लगाया था। ले जी ने यहाँ मेरे दौड़ लिया, टुकू नहीं आ लिया। ले जिमी इसने मेरे तक देके जा, इसने यहाँ लिया उड़ लिया। बंदी गया, बंदी गया ना, उसने सीखा। चल रहा है डम्मी ट्रेनिंग। दिख ना रही है उसने भाई। अब ये मैंने बांध रखा घोड़ा अपना। नीचे नीचे चला, हाँ धीरे धीरे चला, उसने पकड़न दे उसने। डर चल डर चल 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 तू चल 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 चल। भाई जिमी का एक देख लेते हैं शॉट। ये यहीं खड़ा है, मैं दो रही बैठा। अभी बाड़ा का सीख जाएगा। उठा ले उसकी बोतल ली। दोरा मत चला जाइए। आज छुट्टी है भाई, इन्हें थोड़ा घुमा फिरा दें, खेल कूद लेंगे। वो भी खेल लेगा इनकी खेल। ये हो रहा है कि
जब कुछ कह भी रहा होगा। एक ही साथ भी नहीं, देखो भाई इसने हो रहा है। एक और आ गया रामचंद्र, देख लो भाई ने की कह रहा खड़े हो जाऊँ, बैठू ना आया। यो काला वाला कुत्ता हमारा इनमें सबसे खतरनाक है। कोई भी शिकार कितने अड़ंगे में बढ़ रहा हो, एक ला काट लिया होगा बाहर। और वैसा ही है वाइट वाला। पिल्ला थोड़ा सा बीमार हो गया इसलिए हार गया हमारा पिल्ला, ना पिल्ला हमारा बिल्कुल सही हो रहा था। की करा भाई, आधी बीमारी है सबके हो जाए।